kind of job and whatever subject you have. In the whole job criteria, the most worthy is interview, which holds 100 marks, and you have to get at least 70 marks to be successful in this life exam. The duration of the interview is almost 5 to 10 minutes, and those 5 to 10 minutes change your life, and you can say your success starts from the interview and ends upon an interview. And here I will tell you those life-changing main points, because in the upcoming years, what you have to do and where you have to be all depends upon an interview. You know, so many of the topper and gold medalist intelligent students passed the written test but fails in the interview. Why? Why they are unable to enter in the practical life of exam? As per my suggestion, because our educational system prepares us for the written exam. Either it's an exam of board or the semester exams or the annual exams. But they don't prepare us for the exam of life. And interview is one from these exams. It's my personal suggestion that there must be a grooming subject in the educational system or in the educational institutes taake जिंदगी के एग्जाम में एक काबिल बच्चे से इसकी काबिलियत ना छीन सके. सो हेयर इज द राइट लेसन टू लर्न इफ यू डोंट वॉन्ट टू फेल इन एन इंटरव्यू. ऑल काइंड ऑफ इंटरव्यूज कंटेन्स थ्री फेजेस. इन सिंपल आई विल टेल यू ऑल अबाउट द इंटरव्यू इन थ्री पार्ट्स. फर्स्ट वन इज द प्रिलिमिनरी फेज, दैट हाउ यू हैव टू बी प्रिपेयर्ड फॉर द इंटरव्यू. And the most important part is your own personality, which is going to be judged and observed in a non-verbal way. Second is the core phase, or we can say it's the main part or body of the interview. It's a question-answer session, जिसमें आपसे सवाल-जवाब पूछे जाते हैं. Here again, you are going to be judged and observed in a verbal way. Third and last phase is concluding phase, which are actually genuine tips, which you have to be recall that how to conclude a question and how to be at the place of an interview. So I will discuss one by one all the contents which are included in these phases. Now let's start from the first personality phase, which is also a non-verbal phase. यहाँ पर सबसे पहले आपको interview call आती है. Interview call हमें चार तरीकों से आती है, through SMS, through email, through letter और by a फोन कॉल. सो ये चार मेथड हैं जिसके थ्रू हमें इंटरव्यू कॉल आती है. अब इम्पॉर्टेंट चीज़ क्या है कि जैसे ही ये आपको इंटरव्यू कॉल आती है, यू हैव टू सी द डे एंड डेट, व्हाट इज़ द टाइम एंड व्हाट इज़ द वेन्यू. आपको कहाँ जाना है, किस टाइम जाना है, दिन क्या है, तारीख क्या है, ये सब आपको वहाँ पर मार्क कर लेना है ताकि आप वहाँ पर टाइम से पहले पहुँच सकें. देन द सेकेंड थिंग इज़ योर पर्सनल फाइल. आपके पास ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स सारे हों, आपकी सारी डिग्रीज हों, सनद वगैरह हों, सर्टिफिकेट्स हों. आपने उन सारे ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स की दो फोटोकॉपीज करवानी है, उनके दो सेट बनाने हैं और उनको अटेस्ट करवा लेना है. उसके बाद आपका कॉल लेटर, उसका प्रिंट लें और उसकी भी फोटोकॉपी करवा लें. आपका CNIC दैट शुड बी इन द ओरिजिनल एंड इन द फोटोकॉपी फॉर्म एज वेल. आपका NOC दैट मीन्स नो ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट. अगर आप किसी भी गवर्नमेंट, सेमी गवर्नमेंट या प्राइवेट सेक्टर में काम कर रहे हैं तो वहाँ से आप नो ऑब्जेक्शन सर्टिफिकेट भी बनवाएंगे ताकि जब अटेंडेंस हो रही हो तो आप ये सारी चीज़ें उनको प्रोवाइड कर सकें और आपको किसी किस्म की परेशानी का सामना ना करना पड़े. देन अगर आप कहीं पर जॉब कर रहे हैं तो वहाँ से आप अपना एक्सपीरियंस लेटर भी बनवा सकते हैं. और आपके पास इन द करंट सिचुएशंस एज यू नो कोविड वैक्सीनेशन कार्ड भी मौजूद होना चाहिए जो कि देखा जाता है. Before proceeding further, let me tell you one thing, that in the whole interview procedure, only the 7% of communication is based on the actual words we say. Then, as for the rest, 38% comes from the tone of voice and the remaining 55% comes from the body language. So that is a very important point that on which you have to focus the more. Third one is your dressing. Dressing is a very important part of the interview.
सो यहाँ पर आप एक ऐसा ड्रेस पहन के जाएं जो आपके कैलिबर पर इफेक्ट ना करे और ना ही सामने बैठे लोगों के कैलिबर पर इफेक्ट करे। सो इन सिंपल वर्ड्स सिंपल और इजी रेडी होके जाएं ताकि वहाँ पे बैठे हुए लोगों को ऐसा फील आए कि आपने उस जगह को इम्पोर्टेंस दी है, उस पैनल को इम्पोर्टेंस दी है और आप अच्छा ड्रेस पहन कर आए हैं और आपने खुद पे भी तवज्जो दी है। सो वेयर फॉर्मल ड्रेस, शलवार कमीज और सूट यू कैन वेयर। फॉर फीमेल्स दुपट्टा ऑप्शन इज गुड एंड योर शूज शुड नॉट मेक नॉइस। वन मोर थिंग, अगर आप शलवार कमीज पहन रहे हैं या सूट पहन रहे हैं या शर्ट एंड टाई, वट एवर यू आर वेयरिंग, उस पर बहुत ज़्यादा फूल बूटी नहीं होने चाहिए। एक सिंपल से कलर्स हैं जो बहुत ज़्यादा अच्छे लगते हैं, लाइक ब्लैक कलर है, नेवी ब्लू है, ग्रे कलर है, तो इस तरह के डार्क कलर्स पहने और बहुत सिंपल और ईजी वे में रेडी होके जाएं। बहुत ज़्यादा हाई हील्स के शूज़ ना पहने जो थोड़ा शोर करें, लेकिन ऐसे भी ना पहने कि आप अगर चल रहे हैं तो उनकी आवाज़ ही ना आए, थोड़ी बहुत आए कि समवन इज़ कमिंग इनसाइड, लेकिन बहुत ज़्यादा हाई हील ना हो कि उससे आप भी इफ़ेक्ट हो रहे हैं और आपको देख के सामने वाला भी इफ़ेक्ट हो रहा है और सोच रहा है कि ये बंदा या बंदी चल कैसे रही है इतने हाई हील्स में। सो सिंपल और ईजी रेडी होके जाएँ। द फोर्थ थिंग इज रीच एट टाइम, एट लीस्ट 30 मिनट्स बिफोर यू हैव टू बी देयर एट द प्लेस ऑफ इंटरव्यू। देन ऑब्जर्व द एनवायरमेंट, रिलैक्स योर सेल्फ एंड टेक अ डीप ब्रीथ। अब ये सारी एक्टिविटी बहुत ज़रूरी है, अगर रास्ते में कोई प्रॉब्लम हो जाता है तो आप एटलीस्ट टाइम से 5 मिनट पहले भी वहाँ पर पहुँच सकते हैं। कोशिश करें कि इतना टाइम रख के चलें घर से कि आप 30 मिनट पहले वहाँ पर पहुँच जाएँ, वहाँ के इन्वायरमेंट को ऑब्ज़र्व करें। जब आप कुछ देर उस इन्वायरमेंट में रह लेते हैं तो आप वहाँ पर खुद को एडजस्ट कर लेते हैं, आपका नर्वस सिस्टम उस इन्वायरमेंट के अकॉर्डिंग एडजस्ट होना स्टार्ट हो जाता है, तो आप आहिस्ता आहिस्ता क्या होता है रिलैक्स हो जाते हैं। देन यू हैव टू टेक अ डीप ब्रीथ दैट यू हैव टू इंट्रोड्यूस योर सेल्फ इन द न्यू इन्वायरमेंट। अब यहाँ पे पैनल के सामने जाने से पहले आप रिलैक्स हो चुके होंगे, आपकी एंग्जाइटी थोड़ी सी डाउन हो चुकी होगी और आप इंटरव्यू के लिए ऑलमोस्ट रेडी होंगे। नाउ द बॉडी लैंग्वेज इज द नेक्स्ट पार्ट विच सेंड्स द राइट मैसेज। आपकी बॉडी लैंग्वेज सब बता देती है कि आप जो इंटरव्यू देंगे वो कैसा होगा। सो यू हैव टू प्रिपेयर योर सेल्फ बिफोर एनीथिंग एल्स। When you are called for the interview, then slightly knock the door. After getting permission, you will open the door with a smile on your face. अब ये स्माइल इतनी ना हो कि सामने वाले को लगे आप उसका मजाक उड़ा रहे हैं और ना ऐसी हो कि आप नर्वस लगें और समझा जाए आप आने से पहले ही डर रहे हैं। बस एक नॉर्मल सा हैप्पी फेस होना चाहिए। सो आफ्टर एंट्रिंग यू विल से ग्रीटिंग्स टू एवरी वन हु इज इन द पैनल बाई मेंटेनिंग आई कॉन्टेक्ट टू एवरी पर्सन। And if you are interested for a handshake, then please avoid a weak and harsh handshake and keep your handshake firm. Then normally they will offer you to have a seat, please. Otherwise you will get permission to sit. That may I sit over here, please? By maintaining eye contact with the main person as well. Now who is the main person? I will tell you about the main person in the second phase. Now the important thing is, again your sitting posture is another highlighter for the interviewer. There are 3 important aspects in which you must score full marks. That is your hand gestures, your back posture and your leg posture. And if the interviewer is talking and you want to show that you are actively listening and giving importance to their words, then you need to indicate direct eye contact and you have to maintain it as well. But don't give a small nod and move your head every now and then. Here I will recommend you that before going for a job interview, practice some body language techniques and portray your best behavior to the recruiter. Let me tell you some important body language techniques. Your facial expressions and eye contact will be monitored, which is just one aspect of the body language during the interview. So insert a genuine smile into your interview conversation, which conveys the confidence and trust. But let your smile come and go, and smile at the right time. And you have to be appropriate in smiling. Don't discuss serious and difficult issues with a grin on your face, right?
Next, when the interviewer offers you to have a seat at the start of the job interview, sit upright but not too stiffly in your chair. This indicates that you are friendly, comfortable and feeling confident. In all that aspects, you will appear taller, and this trait interpreted positively around the world. In the other picture, which is marked as crossed, you can see the loose hands and very comfortable, not like that, is tarah se bhi comfortable hoke nahi baithna hai, aapki jo sitting position hai that should be the upright. अब हमारे हैंड्स की पोजीशन क्या होनी चाहिए? हमारे हैंड्स हमने बिल्कुल ढीले ढाले नहीं छोड़ देने हैं, ना ही उनके फिंगर्स को क्रॉस करके बैठना है, बल्कि अपने हैंड्स को अपने टेबल पर अपने सामने रखें, एज यू कैन सी इन द पिक्चर. सम मोर पॉइंट्स अबाउट सिटिंग इन योर इंटरव्यू इज व्हेन यू विल सिट ऑन द चेयर, लीन स्लाइटली फॉरवर्ड टुवर्ड्स द इंटरव्यूअर. विद दैट, हाउ यू पोजिशन योर हेड ऑल्सो सेंड्स अ मैसेज. You have to tilting your head very slightly to one side comes across as friendly and open. Keeping it straight comes across as self-assured and authoritative. So, यहाँ पर आपने देखे कि हमारी head positions के भी दो मतलब हैं. अगर आप उसको थोड़ा सा slightly थोड़ा एक तरफ turn कर लेंगे तो इससे feel आएगा कि आप काफ़ी friendly हैं और open हैं, लेकिन अगर आप बिल्कुल straight और stiff होकर बैठ जाएंगे that means that you are self-assured and authoritative. So the sitting position in the picture you can see is a very good position, and you have to sit like that in your interview. Your hand posture and hands position is the first point of gracing the panel, which helps them gauge your confidence level. So first of all, as you can see in the picture, don't cross your fingers. इससे लगता है कि आप कंफ्यूज हैं, आपको एंग्जाइटी हो रही है और आप घबरा रहे हैं आंसर देने से. सो योर हैंड्स पोजीशन शुड बी लाइक दैट एज यू कैन सी इन द पिक्चर. और पहले भी मैंने आपको एक पिक्चर दिखाई कि आपने अपने हैंड्स को किस तरह से टेबल पर रखना है अपने सामने, या फिर आप अपने हैंड्स को इसी तरह अपनी गोद में रख सकते हैं. वो भी मैंने आपको पहले एक पिक्चर दिखाई कि अगर आप अपनी गोद में अपने हाथों को रख रहे हैं तो किस तरह से रखना है, और अगर अपने सामने रख रहे हैं तो किस तरह से रखना है. तो देर आर टोटल 3 पोजिशन विच आई हैव शोड यू कि आपने अपने हैंड्स की पोजीशन इस तरह से रखनी है कि आप उनको ईजीली मूव कर सकें. अब आपने इसको मूव किस तरह से करना है, दैट एज वी ऑल नो दैट इट इज़ इक्वली इम्पॉर्टेंट टू यूज़ हैंड गेस्टर्स वाइल कन्वर्सिंग विद द पैनल. तो अगर हम कन्वर्सेशन के दौरान अगर हम अपने हैंड्स को यूज़ कर रहे हैं तो हम उसको ईजीली यूज़ कर सकें. एंड विद दैट वट यू आर डूइंग विद your hands and arms, you have to be aware of that, and you have to control your hands and arms as well. That is the very important point. And one thing more, don't touch your face with your hands. आपने अपने हैंड से बार बार अपने फेस को टच नहीं करना, लाइक नोज को टच कर रहे हैं या फिर आप अपने फोरहेड को टच कर रहे हैं, चीक को टच कर रहे हैं. डोंट डू दैट. गॉट इट? Now let's come to the legs posture. In this picture you can see there are the 4 postures of sittings and leg positions and your hands positions as well. But the most important, your sitting posture is the first one. Posture of the first person is the ideal one for the interview. While the leg postures of the other 3 people is not up to the mark, so it is important to carry a confident and professional look during the job interview. Even in the waiting room also, you have to maintain your body language. Waiting room में भी आपको observe किया जाता है कि आप वहाँ पर किस तरह से बैठ रहे हैं, किस तरह से बात कर रहे हैं, अपने hands को किस तरह से use कर रहे हैं, दूसरों से बात करते हुए आप अपने eye contact को किस तरह से maintain कर रहे हैं, आपके hands की position क्या है, आपके purse की position क्या है. So all these matters in the waiting room also. So what you have to do and what you have to avoid, all that is clear in this picture and written as well. Now your hidden language says a lot of things. आपका standing position, आपका waiting room में, आपकी entrance से लेके, मतलब आप venue में जब enter होते हैं तब से लेके आपके interview हो जाने तक आपकी सारी body language observe की जाती है. आप किस तरह से खड़े हो रहे हैं, किस तरह से बैठ रहे हैं, किस तरह से दूसरों से बात कर रहे हैं,
all of that is going to be observed over there. So that is the whole interview of is of your personality. Now again, here are some points that what you have to do: maintain good eye contact, don't wander, don't cross your arms, it comes off as defensive or uninterested. Practice your handshake, arrange your belongings properly. Avoid trying to cross your legs, this can cause distraction when switching legs. Like agar hum baithe hain interview dene to hum baithe baithe seedhe baithe hain to achanak se hum apni legs cross kar lete hain to isse kya hoti hai aap detract hote hain ya phir samne wala interview lene wala usse detract hota hai. Keep an interested expression and don't forget to smile. As I already told tell you that smile karna aapne nahi bhoolna, lekin genuine smile deni hai. Ye nahi hai ki bahut serious issue discuss ho raha hai aur aap us pe bhi smile kar rahe hain. Don't do that. Remember good posture and sit up straight. Good posture ko aapne yaad rakhna hai, hamesha seedhe baithna hai, seedhe khade hona hai. And don't overuse hand gestures. Hand gestures use humne karne hain lekin inka overuse nahi karna. You don't want to distract from what you are saying. क्योंकि अगर हम बहुत ज़्यादा hand gestures का use करेंगे तो हम जो कह रहे हैं हम उसे detract हो जाएंगे. Remain calm. Don't let nerves make your feet do a tap dance. अब क्या होता है जब हम nervous हो जाते हैं तो हमारी nerves कुछ इस तरह से working start कर देती हैं कि हमारे palms जोर जोर से हिलना शुरू कर देते हैं या हम उससे tapping start कर देते हैं जिसको हम tap dance कहते हैं, tap dance with feet. So don't let nerves make your feet do a tap dance. You have to keep yourself calm. Then the dressing matters a lot. आपकी dressing किस तरह की होनी चाहिए? Please don't do this. आपकी shirt जो है वो unstuck नहीं होनी चाहिए, ठीक है, messy नहीं होनी चाहिए, आपकी appearance messy नहीं होनी चाहिए, आपके hairs messy नहीं होने चाहिए. आपने अगर सूट या थ्री पीस पहनना है तो बहुत ज़्यादा स्मॉल नहीं होना चाहिए, बहुत लंबा नहीं होनी चाहिए कि आपकी शर्ट की बाजू बहुत लंबी हैं और आपकी जो ऊपर जैकेट है वो उसके स्लीव्स स्मॉल हैं. सो एज यू कैन सी इन द पिक्चर, सो अवॉइड दिस काइंड ऑफ ड्रेसिंग. मिसमैच नहीं होना चाहिए कि आपकी शूज़ और आपका ड्रेस आपस में मैच ही नहीं हो रहा. देट इज़ द अप्रोप्रिएट ड्रेसिंग व्हाट यू हैव टू डू. आप एक कैजुअल अच्छा ड्रेस पहने, शूज़ आपके पॉलिश्ड होने चाहिए, देन आपकी जो फॉर्मल ड्रेस है दैट शुड बी नीट एंड क्लीन एंड प्रॉपरली आयरन्ड. आपके ड्रेसिंग का कलर कैसा होना चाहिए? एज आई ऑलरेडी टोल्ड कि फीमेल्स हैं या मेल्स हैं उनका ड्रेस डार्क कलर का होना चाहिए. अगर मेल्स हैं तो उनका कोट एंड पेंट शुड बी इन ब्लैक, ग्रे और नेवी ब्लू कलर, एंड द शर्ट विल बी द वाइट और स्काई ब्लू कलर. अगर आप सूट पहन के जा रहे हैं तो सूट का भी यही कलर रखें और अपने शूज़ को उसके साथ मैच करके पहनें और उसको प्रॉपरली पॉलिश करें. आपका प्रॉपर हेयर कट होना चाहिए अगर मेल्स हैं, और अगर फीमेल्स हैं तो आपने अपने हेयर्स को अच्छे तरह से अरेंज किया हुआ हो. अगर आप टाई पहन रहे हैं, अगर थ्री पीस पहन रहे हैं तो देन टाई इज़ मस्ट. टाई का कलर आपका डार्क होना चाहिए, दैट इज मेहरून, रेड और नेवी ब्लू विद द वाइट और स्काई ब्लू शर्ट. Now, how to use your voice in your job interview? As you know, it has a very important role. अगर आपका lecturer का interview है lectureship के लिए और आपकी voice बहुत slow है और वो आपको सुन नहीं पा रहे, your voice is not audible, तो वो कहेंगे कि आपकी आवाज़ तो हम तक ही नहीं पहुँच रही, तो class में end तक आखिरी बच्चे को आपकी आवाज़ कैसे सुनाई देगी. So here is a tip that how you have to use your voice in the interview. As you know, 38% of the impressions you make comes from your voice. अब voice के भी techniques हैं कि आपको avoid करना है rising intonations को. For example, हम sentence बोल रहे हैं और sentence जैसे ख़त्म होता है तो हमारी आवाज़ ऊँची हो जाती है, तो उससे ऐसा feel आता है कि आप उनसे कुछ पूछ रहे हैं. So avoid this one. Second is monitor the speed of your delivery. आपकी डिलीवरी स्पीड ऐसी हो कि वो समझ आ जाए, ना इतनी स्लो हो कि सामने वाला बेचारा बोर हो जाए और ना इतनी ज़्यादा फास्ट हो कि कुछ समझ ही ना आए कि आपने बोला क्या है. सो स्पीक क्लियरली एंड कंसाइजली एंड पास फॉर अ फ्यू सेकेंड्स बिफोर यू रिस्पॉन्ड, सो यू डोंट रश थ्रू योर आंसर्स. गेट द वॉल्यूम राइट.
आपकी वॉइस का वॉल्यूम ठीक होना चाहिए, उसको आपने राइट रखना है. स्पीकिंग टू लाउड इज एन असल्ट एंड टू स्लो इज हार्ड टू हेयर एंड बोरिंग एज आई टोल्ड यू अर्लियर. सो प्रैक्टिस बिफोर हैंड टू गेट योर वॉल्यूम जस्ट राइट. अब ये किस तरह से करें भी, आप मिरर के सामने खड़े हो जाएं और अपनी वॉइस की प्रैक्टिस करें, खुद को इंट्रोड्यूस करवाएं और अपनी वॉल्यूम को राइट रखें. वेरी योर टोन एंड पिच. अब आपकी जो वॉइस टोन है और पिच है, ये टाइम के आपकी सेंटेंस के साथ साथ इंगेजमेंट को बढ़ाने के लिए आपने इसको वेरी करना है और आपने अपनी जो स्पीकिंग है उसको मोनोटोन रहने ही रखना. लाइक एक ही फ्लो में आप बोल रहे हैं, कोई अप एंड डाउन नहीं है, आपकी आवाज़ में उतार चढ़ाव नहीं है, कहीं किसी वर्ड पे आप ज़्यादा फोकस नहीं कर रहे कि वो सुने कि आप क्या कहना चाह रहे हैं. सो यहाँ पे क्या है, आपने अपनी टोन और पिच को वेरी करना है, मोनोटोनिक नहीं रहना. एंड यस, स्पीक इन अ क्लियर एंड कंट्रोल्ड वॉइस विच कन्वेज कॉन्फिडेंस एज वेल. ब्रीथ एंड पास बिफोर आंसरिंग अ क्वेश्चन. इट गिव्स यू टाइम एंड टू रिएक्ट इन अ कंसीडर्ड वे एंड इट इंश्योर्स दैट द इंटरव्यूअर हैज़ फिनिश्ड द क्वेश्चन. आप बोल तो रहे हैं लेकिन बोलने से पहले आपको थोड़ा सा पॉज लेना है और अपने इंटरव्यूअर के क्वेश्चन को ख़त्म ज़रूर होने देना है, उसके बाद सोच समझ के बोलना है ताकि आपकी वॉइस टोन भी ठीक रहे, आप कहीं पर घबराएं नहीं और कुछ गलत ना बोल दें. So now in the personality phase, you learn that your interview posture, what you do with your hands, head, legs and feet, and how you make eye contact and the way you speak, such as your voice tone, are as important as the actual words you use in your job interview answers. Now let's jump to the second core phase of the interview, which is the verbal phase or the question answer session, जिसको हम मेन बॉडी भी कहते हैं इंटरव्यू की, जहाँ पे आपके कैलिबर को प्रेडिक्ट किया जाता है, आपसे क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, आपने उनके आंसर्स देने होते हैं और उन्हीं आंसर्स में से नए क्वेश्चंस डेवलप करके आपसे दोबारा पूछे जाते हैं. आपका जनरल नॉलेज चेक किया जाता है, आपका फेवरेट सब्जेक्ट क्या है उसके बारे में ए टू जी आपका कंसेप्ट चेक किया जाता है. फेवरेट सब्जेक्ट भी हो सकता है या फेवरेट टॉपिक भी हो सकता है. देन आपसे टीचिंग मेथड्स पूछे जा सकते हैं, डिफरेंट तरह के सिनेरियोस डेवलप करके कि इस तरह की अगर सिचुएशन हो तो आप किस तरह से उस एनवायरनमेंट को कंट्रोल करेंगे. देन आपने सिलेबस कितना पढ़ा, कितना कवर किया, ऑल दैट विल बी जस्ट इन दिस स्पेस. देन अगर आपसे कोई क्वेश्चन पूछा जाता है तो आपने टू द पॉइंट उसका आंसर देना है. लेकिन जहाँ पर भी क्वेश्चंस के डिफरेंट टाइप्स होती हैं, जहाँ पे कुछ क्वेश्चंस हैं जिनका आपको टू द पॉइंट आंसर देना है, कुछ हैं जिनमें आपको जस्ट वन वर्ड आंसर देना होता है और कुछ होते हैं जो बहुत एक्सप्लेनेटरी क्वेश्चन होते हैं. लेटर ऑन आई विल आल्सो टेल यू द टाइप्स ऑफ क्वेश्चन एज वेल. आपने क्वेश्चन का आंसर देना कब तक है? अगर तो वो एक्सप्लेनेटरी आंसर है तो आपने उसका आंसर तब तक देना है जब तक वो खुद आपसे ना कहें कि बस है, बस अगला क्वेश्चन पूछने दो. गॉट इट? एंड द मोस्ट इम्पॉर्टेंट थिंग इज 30 सेकेंड रूल. अगर आपको कोई क्वेश्चन नहीं आता तो आपने 30 सेकेंड रूल को फॉलो कर लेना है. ये 30 सेकेंड रूल क्या होता है, आई विल टेल यू इन द थर्ड फेज. इन द सेकेंड फोर्थ फेज इट इज इक्वली इम्पॉर्टेंट टू नो अबाउट द इंटरव्यू पैनल. वहाँ पर कौन से लोग होते हैं, वो कहाँ कहाँ से आते हैं, ये आपको पता होना चाहिए ताकि आपको इनकी मेंटालिटी का पता चल सके कि वो क्या कुछ आपसे पूछ सकते हैं अकॉर्डिंग टू देयर स्पेशलिटी. इंटरव्यू पैनल में 3 या 4 मेंबर होते हैं टोटल. एक मेंबर कमीशन हेड से आता है. कमीशन हेड मतलब कमीशन सर्विसेज, PPSC, CSS, TMS, FPSC, किसी से भी रिलेटेड अगर आप कोई इंटरव्यू दे रहे हैं तो वहाँ उस कमीशन सर्विस से एक मेंबर यहाँ पर पैनल में मौजूद होता है, जो कि मेन पर्सन होता है इनसे इंटरव्यू का. फिर हमारे पास 2 या 1 सब्जेक्ट स्पेशलिस्ट होता है जो आपसे सब्जेक्ट रेलिवेंट क्वेश्चन पूछते हैं ताकि आपका सब्जेक्ट का नॉलेज चेक किया जा सके. और लास्ट में हमारे पास एक एजुकेशनल मेंबर होता है. अगर आप एजुकेशनल इंस्टीट्यूट्स में जा रहे हैं जॉब के लिए लाइक PPSC और FPSC, तो वहाँ पे एक एजुकेशनल मेंबर होगा जिसकी स्पेशलिटी BEd MEd होगी और वो आपसे एजुकेशनल मेथड्स और टीचिंग मेथड से रिलेटेड क्वेश्चंस करेंगे. बिफोर स्टार्टिंग द क्वेश्चंस लेट मी टेल यू वन थिंग.
आपके रिटन टेस्ट के जो भी स्कोर्स होते हैं वो उस पैनल को नहीं पता होते, बिल्कुल इसी तरह जिस तरह से आपको अपने रिटन टेस्ट के स्कोर्स नहीं पता, आपके पैनल को भी नहीं पता। इट्स जस्ट लाइक अ डबल ब्लाइंड गेम। सो इट हैज़ अ साइकोलॉजिकल रीज़न। इफ़ यू गेट टू नो अबाउट योर मार्क्स और द पैनल हैव योर रिटन टेस्ट स्कोर्स, देन इट कैन बी ईजिली गेस्ड दैट इफ द पर्सन हैज़ 90 आउट ऑफ 100 मार्क्स, then he or she has a very good caliber or the interview must be good. So to be safe from any kind of biasness, both were blind in sense of written score. And one more thing, keep in mind ki for example, ek example lete hain ki jab hamara written exam hota hai to wahan par hamari identity ko hide kar diya jata hai taki examiner ko pata na lage ki ye paper kiska hai, और जो आपने लिखा होता है उसको देख के आपको नंबर दे दिए जाते हैं। लेकिन इंटरव्यू में ऐसा नहीं होता। इंटरव्यू में आपकी मार्क्स शीट साइड पर रख दी जाती है, आपकी मार्क्स शीट है, प्रोफाइल है, सीवी है, उसको एक नज़र देख के साइड पर रख दिया जाता है और इंटरव्यू देने वाले को ऑब्ज़र्व किया जाता है कि वो क्या है। और इस चीज़ को ऑब्ज़र्व करने के लिए कमीशन हेड की तरफ से सबसे पहला क्वेश्चन पूछा जाता है, टू नो अबाउट दैट द पर्सन, and that is a very common question which is asked to every candidate, that is introduce yourself. अब हमारी यहाँ पे बहुत ही बड़ी ट्रेजिडी ये है कि हमारे टॉपर्स या फिर हमारे गोल्ड मेडलिस्ट स्टूडेंट्स को, बहुत इंटेलिजेंट स्टूडेंट्स को अपना आप इंट्रोड्यूस करवाना नहीं आता। वो नहीं जानते कि वो क्या हैं, उनकी हॉबीज़ क्या हैं, उनकी स्ट्रेंथ्स क्या हैं, उनकी वीकनेसेस क्या हैं। दे डोंट नो अबाउट themselves. फॉर एग्ज़ाम्पल, एक छोटी सी एग्जाम्पल लेते हैं। आपसे पूछा जाता है कि आपकी फेवरेट हॉबी क्या है, आप कहते हैं रीडिंग बुक्स। अच्छा, आप कौन सी बुक्स रीड करते हैं? लिटरेचर। अब ये बुक्स कोई भी हो सकती हैं, लिटरेचर की, फिक्शन, नॉन फिक्शन, वट एवर दैट। आप कह देते हैं कि जी हमें इशफाक अहमद की बुक पसंद है। आपसे क्वेश्चन किया जाता है कि इशफाक अहमद की कौन सी बुक आपको पसंद है, तो आप देती हो। अब हमें उनकी उस बुक का नाम नहीं पता जो उन्होंने खुद लिखी है। फॉर एग्ज़ाम्पल, अगर पता भी है, लाइक एक मोहब्बत सौ अफसाने इशफाक अहमद की खुद की लिखी हुई किताब है, तो आपसे पूछ लिया जाएगा कि इस बुक का थीम क्या था। ठीक है, अब आपको वो थीम पता होना चाहिए। मीन आपकी हॉबी है ना, तो आपको सारा अपने बारे में पता होना चाहिए, आप कौन सी बुक्स रीड करते हैं या फिर आपने लास्ट टाइम कौन सी बुक पढ़ी थी, उसका राइटर कौन था और आपको उससे कौन सा लेसन मिला। सो दैट इज़ जस्ट एन एग्जाम्पल ऑफ योर हॉबी, कि हम अपनी हॉबीज़ को या अपनी स्ट्रेंथ्स और वीकनेसेस को अच्छे से एक्सप्लेन नहीं कर पाते खुद को इंट्रोड्यूस करवाते हुए। हमें अपने बारे में ये सारी चीज़ें पता होनी चाहिए कि हम कौन। खुद को इंट्रोड्यूस करवाते हुए हम इस बात से भी हेजिटेट करते हैं अगर हम किसी हम्बल फैमिली से हैं, कि हम खुद को इंट्रोड्यूस नहीं करवा सकते या हम अपने हालात वाकियात को कुछ इस तरह से पोर्ट्रेट करते हैं कि सामने वाले को आपसे हमदर्दी हो जाए। So keep in mind, it doesn't matter where you come from. Important is to where you have to go. What are your aims, targets, vision, and where you want to see yourself after 5 or 10 years? किसी को ये नहीं पता होता कि उनकी ज़िंदगी का मकसद क्या है, क्योंकि वो हालात के धारे से बहते हुए कहीं ना कहीं पहुँच ही जाते हैं। अब अगर आपसे इंट्रोड्यूस योरसेल्फ का क्वेश्चन किया जाता है, तो आपने अपना नाम बताना है, आप कहाँ से आए हैं उस जगह का बताना है, आपकी जो लेटेस्ट एजुकेशन है वहाँ से स्टार्ट करके आपने लिस्ट तक जाना है। तो ये है आपका इंट्रोडक्शन, आपकी हॉबीज़ क्या हैं, आपकी स्ट्रेंथ्स क्या हैं, आपकी वीकनेसेस क्या हैं। और जहाँ पर इम्पॉर्टेंट पॉइंट ये है कि आप अपनी वीकनेस तो बता देंगे, लेकिन कमीशन हेड को आपके उस वीकनेस से इंटरेस्ट नहीं है, उसको इंटरेस्ट है कि आप अपनी उस वीकनेस को सॉर्ट आउट कैसे करते हैं, कॉप अप कैसे करते हैं उस वीकनेस के साथ, कि आपको पता है वो वीकनेस है लेकिन आपके पास उसका सलूशन मौजूद है या नहीं है। तो जैसे ही आप वीकनेस बताएं, तो साथ ये भी बताएं कि मैं अपनी वीकनेस को इस तरह से ओवरकम करता हूं या करती हूं। तो दैट इज़ द वेरी इंपॉर्टेंट पॉइंट। और आपको अपना सिलेबस तैयार करने से पहले 2 पेजेस का अपना सेल्फ इंट्रोडक्शन मस्ट प्रिपेयर करना चाहिए।
देन द सेकेंड क्वेश्चन आता है जनरल नॉलेज के हवाले से। किसी भी तरह का कोई भी जनरल नॉलेज का एक दो क्वेश्चन आपसे पूछ लिए जाते हैं, बहुत ज़्यादा डीप नहीं होते, बेसिक्स होते हैं, करंट हालात और वाकयात के हिसाब से होते हैं। इसके अलावा करंट अफेयर्स क्या हैं, दुनिया में क्या चल रहा है, सियासत में क्या चल रहा है, गेम्स में क्या चल रहा है, उससे रिलेटेड कोई ना कोई क्वेश्चन आपसे पूछ लिया जाता है। और लास्ट में इस्लामिक स्टडीज़ के हवाले से भी कोई एक आधा क्वेश्चन पूछ लिया जाता है, या फिर आपका फेवरेट इस्लामिक स्पोकन पर्सन कौन है या कौन था। तो यहाँ पर आप कोई भी फेवरेट पर्सनालिटी याद कर लें, एंड द मोस्ट फेवरेट वन इज़ आवर हॉली प्रॉफिट पीस बी अपॉन हिम। नाउ द सेकेंड, अब हमारे कमीशन हेड का जो क्वेश्चनिंग फेज है वो ख़त्म होता है और वो आपको हैंड ओवर कर देते हैं सब्जेक्ट स्पेशलिस्ट की तरफ। सब्जेक्ट स्पेशलिस्ट आपसे सब्जेक्ट से रेलेवेंट जितने भी क्वेश्चन होंगे वो आपसे पूछेंगे, ताकि आपका सब्जेक्ट से रिलेटेड जो भी नॉलेज है उसको चेक किया जा सके। यहाँ पर आपसे ये भी पूछा जा सकता है कि आपका फेवरेट टॉपिक क्या है, फेवरेट सब्जेक्ट क्या था या क्या है, आप उसका नाम बताएं जिसके बारे में आपको अच्छे से श्योर हो कि आपको उसकी ए टू जी हर चीज़ पता है, तो आप उसी टॉपिक का नाम लें या उसी सब्जेक्ट का नाम लें। फॉर एग्ज़ाम्पल, आपने कह दिया जी मेरा फेवरेट सब्जेक्ट है एबनॉर्मल साइकोलॉजी। अब एबनॉर्मल साइकोलॉजी में आपसे पूछ लेते हैं कि DSM क्या है, तो आपने DSM का ही बताना है, उसके डिसऑर्डर्स का नहीं बताना। DSM क्या है, तो DSM बताएं कि ये हमारे पास डायग्नोस्टिक एंड स्टैटिस्टिकल मैनुअल ऑफ मेंटल डिसऑर्डर्स है, इसके अब तक इतने वर्जन्स आए हैं और हम करंटली जो वर्जन पढ़ रहे हैं वो ये वाला वर्जन है, लाइक DSM-5-TR। अब अगर आपने ये बता दिया कि इसके अंदर ये वाले डिसऑर्डर्स हैं जिनको हम स्टडी करते हैं, तो आपने खुद ही नए बहुत सारे क्वेश्चन उनके लिए क्रिएट कर दिए हैं जिनसे वो आपसे क्वेश्चन पूछ सकते हैं, और वहाँ पे आपको शर्मिंदगी हो सकती है अगर आपको उसका नॉलेज नहीं है, ठीक है। देन आपका फेवरेट एरिया क्या है, अगर आप रिसर्च कर रहे हैं या आप कहते हैं कि आपको रिसर्च में इंटरेस्ट है, तो आपका फिर फेवरेट एरिया ऑफ रिसर्च क्या है वो आपको यहाँ पे पता होना चाहिए, उसकी भी ए टू जी। और वो आपसे क्वेश्चन इस तरह से करते हैं कि आपको वो बेसिक से आपको उसके मास्टर्स लेवल पे लेके जाते हैं, मतलब मैट्रिक से स्टार्ट करेंगे और आपको MPhil तक लेके जाएंगे, क्वेश्चन इस तरह से डिवेल्प होते हैं। देन अगर आपको कोई फेवरेट सब्जेक्ट है, तो उस फेवरेट सब्जेक्ट के बारे में आपको अच्छे से पूरा नॉलेज होना चाहिए, फेवरेट टॉपिक है, फेवरेट एरिया है या फिर फेवरेट सब्जेक्ट है, ये कोई एक चीज़ आपको लाजमी रेडी करनी चाहिए, अपना फेवरेट सब्जेक्ट, अपना फेवरेट एरिया और अपना फेवरेट टॉपिक। अगर टॉपिक के बारे में आपसे पूछ लिया जाता है कि फेवरेट टॉपिक क्या है, तो आप उसमें कोई भी डिसऑर्डर, अगर आप एबनॉर्मल में इंटरेस्टेड हैं तो आप कोई डिसऑर्डर का नाम लें और डिसऑर्डर का बताएं कि ये मेरा फेवरेट टॉपिक है न्यूरो डेवलपमेंटल डिसऑर्डर। पूछा जाता है जी न्यूरो डेवलपमेंटल डिसऑर्डर्स कौन से होते हैं, तो आप उसको डिफाइन कर दें, उसके अंदर जितने भी सारे डिसऑर्डर्स हैं वो सब ना बताएं, क्योंकि अब उसमें से कोई भी डिसऑर्डर आपसे इन डिटेल पूछा जा सकता है। अगर आपने डिसऑर्डर्स भी बता दिए हैं तो फिर वो आपसे पूछेंगे इस डिसऑर्डर का ऑनसेट क्या है, इसकी ड्यूरेशन क्या है, इसके सिम्टम्स क्या हैं और इसको हम किस तरह से कवर अप करते हैं, मतलब डिसऑर्डर स्टार्ट तो हो गया है, अब वो आपसे इसकी ट्रीटमेंट करवा के आपको छोड़ेंगे। गॉट इट। अब जैसे ही सब्जेक्ट स्पेशलिस्ट के क्वेश्चंस ख़त्म होंगे, आपको थर्ड या फोर्थ पर्सन को हैंड ओवर कर दिया जाएगा, लेकिन उससे पहले पैनल हेड आपसे दोबारा जनरल नॉलेज का कोई भी क्वेश्चन पूछेगा, ताकि आपको वापस लाया जाए और फिर आपको एजुकेशनल एक्सपर्ट को हैंड ओवर कर दिया जाए। अब एजुकेशनल मेंबर आपसे क्या पूछेगा, ही और शी विल आस्क क्वेश्चंस अबाउट टीचिंग मेथड्स, टीचिंग टेक्निक्स, क्लासरूम मैनेजमेंट एंड स्टूडेंट्स कंट्रोलिंग मेथड्स, ही विल आस्क यू द क्वेश्चंस रेलेवेंट टू ऑल दीज टॉपिक्स। तो इनके बेस्ट मेथड्स आपको पढ़ के जाना है कि मैं किस तरह की ऑडियो वीडियो टूल्स यूज़ करूँगा या करूँगी, किस तरह प्रेजेंटेशन किस तरह से दूँगी या नोट्स वगैरह किस तरह से यूज़ करूँगी या करूँगा पढ़ाने के लिए। इसके अलावा कि आप जो भी टूल यूज़ करेंगे या कर सकते हैं, इसमें आपकी कितनी एक्सपर्टीज़ हैं, आप किस लेवल पे इसको यूज़ करेंगे वो बताएं, फर्दर इसका क्या यूज़ है, कैसे यूज़ किया जाता है, इसका क्या फ़ायदा है और क्या नुकसान है, इसके अलावा दूसरे टूल्स के साथ क्या कंपैरिजन है और कितने परसेंट लोग इस मेथड टेक्निक या कंट्रोलिंग मेथड को यूज़ कर रहे हैं इस वक्त।
इस तरह एजुकेशनल रिलेटेड जो भी पॉलिसीज हैं वो आपको पता होनी चाहिए, जो बीएड और एमएड की बुक्स में नॉर्मली आपको मिल जाती हैं, इससे रिलेटेड आपसे क्वेश्चंस किए जा सकते हैं। इन सारे कॉन्वर्सेशन या क्वेश्चन आंसर सेशन के दौरान वहाँ पे मौजूद हेड पैनल आपको ऑब्जर्व कर रहा होता है, जिसमें आपका कॉन्फिडेंस, आपकी स्टेबिलिटी, आपके एक्सप्रेशंस, आपका कॉन्फिडेंस नोट किया जा रहा होता है। इसके अलावा आपकी वॉइस टोन क्या है वो भी ऑब्जर्व की जा रही होती है। एंड आई टोल्ड अर्लियर दैट इट शुड बी वेरी गुड, स्टार्ट से लेके एंड तक आपकी वॉइस टोन अच्छी होनी चाहिए, सबको आपकी आवाज़ सुनाई देनी चाहिए, आपकी आवाज़ में कॉन्फिडेंस हो। इसके बाद हम बात कर लेते हैं जी 30-second रूल की। इन सारे क्वेश्चंस के दौरान अगर आपको किसी सवाल का जवाब नहीं आता तो आपको थोड़ा सा स्टे ले लेना चाहिए, या क्वेश्चन समझ में नहीं आया तो थोड़ा सा स्टे लें, सोचें या फिर उन्हीं से कहें कि प्लीज़ रिपीट द क्वेश्चन। इससे क्या होता है आपको थोड़ा सा टाइम मिल जाता है, हमारे 30 seconds पूरे हो जाते हैं। इट्स अ साइकोलॉजिकल रूल के अगर आंसर पता हो, माइंड में भी हो, तो आप आंसर गैदर कर सकते हैं इन 30 seconds के दौरान। अगर फिर भी आंसर नहीं दे सकते तो सिंपली आपको सॉरी कह देना चाहिए, दैट सॉरी सर और सॉरी मैडम। इफ़ यू आर नॉट श्योर अबाउट द आंसर देन यू कैन से कि आंसर तो माइंड में है बट आई एम नॉट श्योर अबाउट दैट, सो सिंपली सॉरी सर एंड सॉरी मैम। विथ दैट आई विल सजेस्ट यू कि आपको कोई एक टीचिंग मेथड बहुत अच्छे से ए टू जी प्रिपेयर करके जाना है, अपने कोई एक टीचिंग टेक्निक को याद करना है, और क्लासरूम मैनेजमेंट और स्टूडेंट कंट्रोलिंग मेथड्स जितने भी हैं उन सब में से आपको एक एक मस्ट याद करके जाना है फ्रॉम ए टू जी, कि आप किस तरह से इसको यूज़ करेंगे, कौन सा मेथड बेस्ट है, क्या उसका फ़ायदा है, क्या नुकसान है। एज आई टोल्ड यू अर्लियर, उन सब को आपने उस एक अपने मेथड टेक्निक और कंट्रोलिंग मेथड या फिर क्लासरूम मैनेजमेंट के हवाले से किसी एक को इस तरह से याद करना है जैसे मैंने आपको बताया है। थर्ड एंड फाइनल कंक्लूडिंग फेज ऑफ इंटरव्यू वेयर आई एम गोइंग टू गिव यू सम जेन्युइन टिप्स। फर्स्ट वन इज डोंट कंसल्ट एनी बुक। पैनल पर वेन्यू पर पहुँच के आपको कोई बुक कंसल्ट नहीं करनी, यू हैव टू बी इन द रियल टाइम। वहाँ पे कितना टाइम लग रहा है, वहाँ पे क्या इन्वायरमेंट है, किस तरह के लोग हैं, किस तरह से आपको ऑब्जर्व कर रहे हैं, और आपने उस इन्वायरमेंट को किस तरह से ऑब्जर्व करना है, फोकस ऑन दोज पॉइंट्स रदर देन बुक। सेकेंड इज डोंट आस्क अदर्स अबाउट देयर इंटरव्यूज। जब कोई इंटरव्यू देके आता है तो हम सबसे पहले उसे पूछते हैं कि आपसे क्या क्वेश्चन पूछा गया, वो आपको उसका आंसर बताते हैं, तो उसका ड्रॉबैक क्या होता है कि आप उस क्वेश्चन का आंसर ढूंढने लग जाते हैं और इससे आपका अपना नॉलेज स्कैटर्ड हो जाता है। ठीक है, कीप इन माइंड आपको वहाँ पर उस इंटरव्यू में कितना टाइम लगा वो नोट करना है, गॉट इट, ना कि आपने उनके क्वेश्चंस गैदर करने हैं। क्वेश्चंस नहीं पूछने, इससे आपका अपना कॉन्फिडेंस लेवल स्कैटर्ड हो जाता है, लेट डाउन फील करते हैं आप खुद को अगर आपको उस क्वेश्चन का आंसर नहीं आता। एंड वन मोर थिंग कि वहाँ पर जो बैठे इंटरव्यू ले रहे होते हैं वो एक्सपर्ट होते हैं, बाबे होते हैं लाइक, तो उनके पास क्वेश्चंस आपके लिए वही सेम नहीं है, आपसे सेम क्वेश्चन नहीं पूछने वाले, उनके पास वैरायटी है क्वेश्चंस की। एंड मोर देन दैट आप खुद आंसर ऐसे दे देते हैं कि उसमें से नया क्वेश्चन निकल आता है, सो इंटरव्यू की डायरेक्शन तो हमें खुद बनानी होती है। सो डोंट आस्क द क्वेश्चंस फ्रॉम द इंटरव्यूअर्स, जो इंटरव्यू दे के आ रहे हैं उनसे क्वेश्चंस कभी ना पूछें। थर्ड इज डोंट स्टार्ट बुकिश डिस्कशन। आप वहाँ पर नॉर्मली गपशप लगाएं, करंट टाइम को डिस्कस कर रहे हैं कि कौन सा बंदा कितना टाइम लगा के आया है इंटरव्यू में, लेकिन अपनी जो टॉपिक्स हैं या बुकिश नॉलेज है उसको डिस्कस ना करें, क्योंकि अगर कि वहाँ पे बैठे लोगों का नॉलेज आपसे ज़्यादा है तो वो आपको कंफ्यूज करेगा, और अगर आपका नॉलेज ज़्यादा है तो आप ओवर कॉन्फिडेंस हो जाएंगे, और दोनों ही सूरतें खतरनाक हैं। ठीक है, तो यहाँ पर बुकिश डिस्कशन को अवॉइड करें, वहाँ पे आप रियल टाइम पे फोकस करें, वहाँ पे करंटली क्या चल रहा है उसको ऑब्जर्व करें और अपनी बॉडी लैंग्वेज पे फोकस करें। देन एज आई टेल यू अर्लियर कि आप कोई मेथड और टेक्निक सब आपको पता होने चाहिए, लेकिन किसी एक को आपने इन डेप्थ मस्ट प्रिपेयर करके जाना है।
अगर आपको कोई आंसर नहीं आता या आप गलत आंसर देने से डर रहे हैं तो आप वहाँ पे सिंपली सॉरी कह दें और 30 सेकेंड रूल को मस्ट यूज़ करें। हो सकता है कि इन 30 सेकेंड्स में आप आंसर गैदर कर लें, और अगर नहीं कर पाते तो आप सिंपली सॉरी कह दें। इट डजेंट मैटर कि आपको क्वेश्चंस के आंसर नहीं आए तो आपको फेल कर देंगे, ये मैटर नहीं करता। आपकी स्टेबिलिटी, आपका कॉन्फिडेंस, आपके एक्सप्रेशंस, आपकी वॉइस टोन एंड आपकी बॉडी लैंग्वेज, ऑल दीज थिंग्स मैटर अ लॉट। देन ट्रस्ट योर सेल्फ नॉट ऑन द पैनल। आपने ट्रस्ट करना है खुद पर, ना कि पैनल पर। सब ये सोचते हैं कि पैनल वाले पता नहीं क्या कर देंगे। याद रखें, जो आप हैं और जो नॉलेज आपका है शायद वहाँ पर किसी का ना हो। मीन्स आप ऐसे बिहेव करें कि चार लोग तो पैनल में बैठे हुए हैं या तीन लोग बैठे हुए हैं और वहाँ पे चौथे या पांचवें आप खुद हैं। इतना कॉन्फिडेंस आप में होना चाहिए, ना इससे ज़्यादा और ना इससे कम, मतलब ना इससे ऊपर और ना इससे ज़्यादा। उनके लेवल का कॉन्फिडेंस आपके अंदर भी होना चाहिए। नरम क्वेश्चन हो या सख्त, आपने बस खुद पर ट्रस्ट करना है। ये नहीं सोचना कि इतने लोग आएंगे, पता नहीं इनके कितने मार्क्स हैं, कितनी जीपीए है, कितना एक्सपीरियंस है यहाँ पे आने वाले लोगों का जो इंटरव्यू के लिए बुलाए गए हैं। आपने बस ये सोच के जाना है कि ये जो जॉब आई है ये आपके लिए आई है, और जो इंटरव्यू हो रहा है ये लोग सिर्फ आपकी सिलेक्शन के लिए यहाँ पर आए हुए हैं। So you should interact with the interviewer on an equal, not a subordinate. So your voice should not be apologetic or defensive during all the conversation with the panel. In last, I would like to give you my final thought that keep your directions up to right now and practice it as much as you can, either alone, in front of mirror or in front of family members or friends, and introduce yourself. Know about yourself, know about your strengths, weaknesses, and how you will cope up with these weaknesses. Simple is, if there is no pain, there is no gain. And yes, if you want to know that how to read the interviewer's body language, then let me know in the comments below. एंड फाइनली, मुझे उम्मीद है कि ये लेक्चर सुन के आप अपने इंटरव्यू की तैयारी अच्छी तरह से कर सकेंगे और आज ही से तैयारी स्टार्ट कर देंगे। गुड लक फॉर योर फ्यूचर। थैंक यू वेरी मच। एंड कीप इन माइंड, कामयाबी का आगाज और इख्तिताम दोनों इंटरव्यू पर ही होते हैं। माई ऑल बेस्ट विशेज आर विद ऑल ऑफ यू। थैंक यू।